तो गाइस हमारे वहाँ आज आई हुई है वरना 5X, इसमें हम लोग लगाने वाले हैं एजॉस्ट। देख सकते हैं ये स्पोर्ट्स सलेंसर है यहाँ पे, अभी तो ये लगा हुआ है, अभी यानी कि ऐसा है लगा दिया है। अभी यहाँ पे असेंबल होगा, पूरा फिटिंग होगी, फिर इसके बाद बाकी पूरा प्रोसेस बाद में कंप्लीट होकर आपको दिखा दिया जाएगा।